आइए हम अपने अल्लाह डिवाइन पावर से रिश्ता जोड़ते हैं, खूबसूरत ताल्लुक कायम करते हैं, प्यार मोहब्बत दोस्ती का ताल्लुक, ना कि डर का। हम सारे रिश्ते निभाते हैं, मगर सबसे अहम रिश्ता हमारा हमारे परवरदिगार के साथ होता है। आज हम अपने अल्लाह से बात करते हैं, उसी की याद में रहते हैं, उसी की वाइब्रेशंस में आ जाते हैं। आज हम उसको याद करते हैं जिसकी याद इंसानों के दिलों को सुकून, इत्मीनान और बेइंतहा तस्कीन देती है। हम अपना ताल्लुक अपने अल्लाह से जोड़कर उसकी मौजूदगी के एहसास में आते हैं, अपनी तमाम परेशानियों, उलझनों, सवालों और तमाम कन्फ्यूजन्स को अपने अल्लाह के सपोर्ट करके खुद को बिल्कुल रिलैक्स करते हैं, बिल्कुल लाइट करके अपनी ज़िंदगी को आसान बनाते हैं। या अल्लाह, मैं अपने तमाम फैसले तेरे सपुर्द करती हूँ, अपनी ज़ात को, अपनी फिक्र को, अपने नफ्स को और अपने हर अमल को तेरे सपुर्द करती हूँ। इस नियत के साथ कि तू सबसे बेहतर फैसले करने वाला है, जो तू बेहतर समझता है उसके असबाब पैदा कर दे और मुझे खैर के रास्ते सिराते मुस्तकीम पर चला। ए मेरे मालिक, अपने नूर की बारिश मुझ पर मुसलसल बरसा मेरे अल्लाह। मैं अपने दिल को तेरी याद में, तेरे ही ख्याल में, तेरे ही जिक्र में रख कर इस दुनिया के सारे फानी ख्यालों से दूर कर रही हूँ। मेरा दिल, दिमाग और हर सोच तेरी याद से रोशन हो रही है, पुरनूर हो रही है। हर तरफ रोशनी ही रोशनी है, तेरे नूर की रोशनी, नूरे इलाही। ए अल्लाह, तू हर शय पे कादर है, तू हर शय से वाकिफ है, तू मोहब्बत, प्यार, खुशी, रहमत, बरकत, हर फजल का समुंदर है। तुझ ही से हर शय का आगाज है
और तुझ पर ही हर शय का इख्तिताम भी। मुझे अपने आप से जोड़कर ऐसा सितारा बना दे जो हर लम्हा हर पल जगमगाए, मुस्कुराए और अपने इर्द गिर्द लोगों के लिए भी आसानियों, खुशियों और मुस्कुराहटों का बाइस बने। मेरा वजूद लोगों के लिए रहमत का बाइस बना। ए मेरे रब, मुझ पर अपने नूरे इलाही की बारिश फरमा। मैं अपने अंदर नूरे इलाही को महसूस करती हूँ। तमाम यादों, तमाम सोचों, तमाम फिक्रों को तर्क करके फकत तेरी याद, तेरी मोहब्बत और तेरी ही जस्तजू में महव हूँ। मुझ पर तेरी रहमत की, करम और फजल की बारिश बरस रही है। मैं इस नूरानी भंवर को महसूस कर रही हूँ। मेरा दिल, मेरा जिस्म, मेरी सोच, मेरी रूह, मेरा चेहरा, मेरी फिक्र पुरनूर हो गई है। तू मालिक है, तू रहीम है, तू करीम है और मैं तेरी शुक्रगुजार हूँ।